हेलो गाइस, मेरा नाम है शिवा। मेरे यूट्यूब चैनल टैक मधुकर पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आपसे मैं बात करने वाला हूँ Oppo F19 Pro Plus के बारे में। तो दोस्तों, कैसे रहेंगे इसके फीचर्स और क्या कुछ इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा। दोस्तों, ये कुछ दिन मैंने यूज़ किया और पर्सनली जो भी मेरे ओपिनियन है, मैं अपने बेस्ट ओपिनियन आपको दूंगा। दोस्तों, ये आपको फ़ोन परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। वहीं दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो अगर अच्छी लगे तो दोस्तों वीडियो को आप लाइक भी कर देना। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को करते हैं स्टार्ट। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे इसके बिल्ड एंड डिजाइन की। दोस्तों, अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको काफी शानदार डिजाइन देखने के लिए मिलेगा। और जैसा कि दोस्तों आपको ही पता है कि बिल्ड एंड डिजाइन के मामले में ओप्पो काफी आगे रहती है, तो दोस्तों इसमें भी आपको काफी शानदार डिजाइन देखने के लिए मिलेगा। बैक पैनल की दोस्तों अगर बात करें तो बैक में पॉलीकार्बोनेट यूज हुआ है, जो कि एक तरीके से काफी हाई क्वालिटी का है। मैट फिनिश के साथ है, तो दोस्तों देखने में ये बहुत ही एक तरीके से बेटर लुक प्रोवाइड करवा रहा है। वही जो मेरे पास दोस्तों जो कलर है स्पेस सिल्वर है, जो कि एक तरीके से मुझे काफी एक तरीके से बेटर लगता है दोस्तों ये कलर। वही दोस्तों अब बात करेंगे इसकी थिकनेस की। दोस्तों जो इसमें आपको थिकनेस देखने के लिए मिलेगी 7.8 mm की दोस्तों ये थिकनेस के साथ होगा, जिससे कि क्या एक तरीके से काफी ज्यादा एक तरीके से ये स्लिम है। वही 173 ग्राम दोस्तों ये वेट के साथ हो, तो वेट भी इसमें आपको काफी बेटर देखने के लिए मिल रहा है, जिससे कि काफी एक तरीके से लाइट वेटेड फोन है दोस्तों ये। तो दोस्तों डिजाइन की अगर मैं बात करूं तो डिजाइन इसमें आपको काफी बेटर देखने के लिए मिल रहा है। वही फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे इसकी डिस्प्ले के बारे में। डिस्प्ले की दोस्तों अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको डिस्प्ले काफी शानदार देखने के लिए मिलेगा। 6.4 इंचेस का दोस्तों इसमें आपको एक फुल HD प्लस सुपर एमोलेड दोस्तों डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा। तो ये दोस्तों मुझे एक तरीके से बहुत ही पसंद आया कि इसमें आपको सुपर एमोलेड दोस्तों डिस्प्ले देखने के लिए मिल रहा है। अब देखो, इसके भी अलग अपने एक बेनिफिट होते हैं। जब भी आप कोई वीडियो देखोगे तो दोस्तों आपको कलर काफी शानदार देखने के लिए मिलेंगे। कलर कॉन्ट्रास्ट एक तरीके से काफी बेटर हो जाते हैं। वहीं इसका जो PPI जो दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा 409 PPI के साथ होगा, तो पिक्चर क्वालिटी भी आपको काफी बेटर देखने के लिए मिलेगी। और सबसे बड़ा प्लस पॉइंट इसमें आपको ये भी देखने के लिए मिल जाएगा डिस्प्ले के अंदर 800 निट्स ऑफ पीक ब्राइटनेस दोस्तों इसमें आपको देखने के लिए मिलेगी। तो ये एक तरीके से मुझे बहुत ही बेटर लगा कि 800 निट्स ऑफ पीक ब्राइटनेस दोस्तों इसमें आपको देखने के लिए मिल रही है। यानी अब जब भी आप लो लाइट कंडीशन या आउटडोर कंडीशन या इंडोर कंडीशन में अगर आप जाते हो तो डिस्प्ले आपको एक तरीके से काफी अच्छे तरीके से विजुअल हो जाएगा फ्रेंड। वहीं इसकी डिस्प्ले के अंदर आपको HDR10 का सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा। तो नेटफ्लिक्स या Amazon के दोस्तों आप फुल HD प्लस दोस्तों कंटेंट आप काफी अच्छे तरीके से दोस्तों देख सकते हो। तो डिस्प्ले की अगर ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो डिस्प्ले इसमें आपको काफी बेटर देखने के लिए मिल रहा है। वही फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे इसके कैमरे के बारे में। दोस्तों अगर कैमरे की अगर मैं बात करूँ तो कैमरे के मामले में ओप्पो बहुत ही एक तरीके से आगे रहती है। ओप्पो के कैमरे एक तरीके से काफी ज्यादा बेटर होते हैं, तो इसमें भी आपको कैमरा काफी बेटर देखने के लिए मिलेगा। 48 मेगापिक्सल का इसमें आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने के लिए मिलेगा, जिसमें आपको जो फर्स्ट कैमरा देखने के लिए मिलेगा 48 मेगापिक्सल का। अब देखो, इस कैमरे के अंदर प्लस पॉइंट ये होगा कि इस कैमरे के अंदर आपको 1.7 अपर्चर वैल्यू देखने के लिए मिलेगी, जिससे कि क्या आप जब भी लो लाइट या डार्क नाइट कंडीशन में जब भी आप कोई पिक्चर क्लिक करोगे तो काफी एक तरीके से आपको डिटेलिंग प्रोवाइड होगी फ्रेंड। वही 8 मेगापिक्सल का आपको इसमें अल्ट्रा वाइड एंगल दोस्तों कैमरा देखने के लिए मिलेगा, जो कि एक तरीके से काफी बेटर है। वहीं 2 मेगापिक्सल का आपको इसमें मैक्रो लेंस देखने के लिए मिलेगा और 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर दोस्तों देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों ये नीचे के दो सेंसर हैं, मैक्रो और डेप्थ सेंसर, ये कहीं ना कहीं दोस्तों मुझे ठीक नहीं लगे, क्योंकि 2-2 मेगापिक्सल के यार कम से कम यार 5-5 मेगापिक्सल के तो देने थे, जिससे कि एक तरीके से अच्छी खासी दोस्तों आपको पिक्चर प्रोवाइड हो जाए। तो ये दो सेंसर दोस्तों कहीं ना कहीं मुझे पसंद नहीं आए। वहीं अब बात करेंगे इसके फ्रंट सेल्फी कैमरे के बारे में। तो दोस्तों इसमें जो आपको फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिलेगा 16 मेगापिक्सल का दोस्तों इसमें आपको फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिलेगा, जो कि एक तरीके से काफी बेटर है दोस्तों। वहीं अब बात करेंगे इसके वीडियो ऑप्शन के बारे में। दोस्तों इसमें आपको वीडियो काफी शानदार देखने के लिए मिलेगा। AI हाईलाइट पोर्ट्रेट दोस्तों वीडियो का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। अब इसका देखो अलग ही एक तरीके से अपना एक बेनिफिट है। जब भी आप लो लाइट कंडीशन में जब आप कोई वीडियो क्लिक करोगे और AI भी अगर वो होगी तो ऑटोमेटिकली दोस्तों क्या वीडियो काफी ब्राइट दिखाएगा। तो ये मैंने एक तरीके से वीडियो बना भी रखी है, आप देख सकते हो एक तरीके से इन दोनों वीडियो का कंपैरिजन कि कैसी ये आपको वीडियो लग रही है। दोस्तों आप मुझे जरूर बताना कि कैसी एक तरीके से डिटेलिंग प्रोवाइड हो रही है। तो ये वीडियो मैंने खुद जाकर पार्क में एक तरीके से शूट किया था कि ये वीडियो आपको कैसी लग रही है, मुझे जरूर एक तरीके से बताना है इसके बारे में। वहीं इसमें जो वीडियो आप रिकॉर्डिंग कर सकते हो, अल्ट्रा HD 4 की वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो 30 फ्रेम पर सेकंड। वहीं फुल HD भी आप कर सकते हो 30 फ्रेम पर सेकंड। वहीं HD आप कर सकते हो 30 फ्रेम पर सेकंड, यानी आपको इसमें आप 60 फ्रेम पर सेकंड का सपोर्ट देखने के लिए नहीं मिलेगा फ्रेंड्स। तो ये था दोस्तों कैमरा सेटअप। आप मुझे जरूर बताना कि कैमरा सेटअप आपको
कैसा लगा फ्रेंड्स। वही फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे इसके प्रोसेसर के बारे में। अगर प्रोसेसर की बात करो तो दोस्तों इसमें आपको काफी शानदार प्रोसेसर देखने के लिए मिलेगा। मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 800U का 5G प्रोसेसर देखने के लिए मिलेगा, जो कि हम इससे पहले दो फोनों में दोस्तों देख चुके हैं, एक नार्जो का 30 प्रो और दूसरा Realme X7। तो दोस्तों इन दोनों फोनों में हमने ये प्रोसेसर देखने के लिए मिला था। अगर परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो परफॉर्मेंस इस प्रोसेसर की काफी आपको एक तरीके से बेटर देखने के लिए मिल जाएगी। अगर एंतुतु स्कोर की बात करें तो इसका एंतुतु जो स्कोर निकल कर आया था 3,40,000 निकल कर आया था, जो कि एक तरीके से काफी बेटर था। वहीं 7 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पे दोस्तों ये बेस्ड होगा। वहीं 2.4 गीगाहर्ट्ज की इसमें आपको स्पीड देखने के लिए मिलेगी। वहीं माली का इसमें आपको जीपीयू देखने के लिए मिलेगा G57। तो एक तरीके से काफी बेटर प्रोसेसर है। तो प्रोसेसर के मामले में अगर मैं बात करूं तो प्रोसेसर आपको इसमें काफी बेटर देखने के लिए मिलेगा फ्रेंड्स। वहीं अब बात कर लेते हैं इसकी बैटरी के बारे में। तो इसमें आपको काफी शानदार बैटरी बैकअप देखने के लिए मिलेगा। 4310 mAh की बैटरी देखने के लिए मिलेगी, जो कि एक तरीके से काफी बेटर है। वहीं अगर चार्जिंग अगर टेक्नोलॉजी की बात करें तो ये मुझे काफी बेटर एक तरीके से दोस्तों पॉइंट लगा कि इसमें आपको 50 वॉट की फास्ट चार्जिंग कनेक्टिविटी देखने के लिए मिलेगी। और एक और प्लस पॉइंट मैं आपको बता दूं, जब इसका आप बॉक्स खोलोगे तो उसमें आपको एक 65 वॉट का चार्जर देखने के लिए मिलेगा, जो कि एक तरीके से काफी अच्छा प्लस पॉइंट देखने के लिए मिल रहा है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो? दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी हो तो दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और लाइक भी कर देना। और आप मुझे ये जरूर बताना कमेंट्स करके कि Oppo F19 Pro Plus के बारे में आपको सबसे ज्यादा एक तरीके से क्या बेटर लगा दोस्तों।